बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मौसम में बड़ी तब्दीली की बड़ी रिपोर्ट के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। रिपोर्ट के मुताबिक बारिशों का फोकस मुल्क के बेशतर इलाकों में फैल चुका। आज से पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान समेत सिंध के भी बहुत से इलाकों में गरज चमक के साथ तूफ़ानी से मूसलाधार बारिशों का इम्कान याद रहे। बारिशों का मौजूदा सिलसिला आने वाले 3 रोज़ तक वक्फे वक्फे से मुल्क के बेशतर इलाकों में जारी रहेगा। तमाम सूबों का तफसीलन जिक्र करें तो आज पंजाब के बेशतर इलाकों में मतला बरलूद रहेगा। मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पटोहार के बेशतर इलाके, नारोवाल, सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन, लिया, बकर, साहिवाल, बहावनगर, रहीम यार खान, तौंसा, मुल्तान, विहाड़ी, डेरा गाजी खान समेत शुमाल मशरकी, बालाई, वस्ती पंजाब और जनूबी पंजाब के भी बहुत से इलाकों में गरज चमक के बादल बनने, बारिश का इम्कान। इस दौरान सिंध के ज़्यादातर इलाकों में मौसम शदीद गर्म और मरतूब, बेशतर इलाकों में मतला जुज़वी अबरलूद रहेगा। ताहम थरपारकर, शहीद बेनज़ीराबाद, सांखड़, उमरकोट, सक्कर, कोटकी, ठट्ठा, बदीन, कराची समेत साहरी इलाकों और वस्ती और ज़ेरी सिंध में गरज चमक के बादल बनने, बारिश का इम्कान। पिशावर, मानसैरा, बिटाबाद, मर्दान, कोहाट, कुरम, वज़ीरस्तान और डेरा इस्माइल खान समेत खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों, ज़ियारत, मूसा खेल, लोरलई, किला सैफुल्ला, कल्लात, खुजदार, आवारान, लसबेला समेत बलूचिस्तान में भी गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान है। अपने इलाके के मौसम से बाखबर रहने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।